ट्राक्टर ओल्टी श्रमिक मृत्यु भद्रक जिला बासुदेवपुर ब्लॉक किस्मत कृष्णपुर ग्राम रे चिंगुड़ी पोखरी रे ट्राक्टर ओल्टी श्रमिक मृत्यु गतकाली अपराह्न सेही चिंगुड़ी पोखरी रे ट्राक्टर माटी कम करुथिला। सेही पाखरे एक श्रमिक पोखरी हुडारे घास चांसुथिबा बेले सेही बाट देई जाउथिबा ट्राक्टरटी भारसाम्य हराई सेही श्रमिक उपरे ओल्टी पड़िथिला। फलरे सेही श्रमिकटी ट्राक्टर तले चापी होई घटनास्थल रे मृत्यु बरण करिथिला। खबर पाई आज नायकणडीही पुलिस घटनास्थल रे पहुंची शव जबत करने सहित भद्रक व्यवच्छेद पाई पठाइछि। सेही मृतक श्रमिक हेउछंती केउंझर जिला झुंपुरा ब्लॉक बरिहा ग्रामर शरत नायकंको पुओ बैदु नायक बोली जणा पड़िछि। बैदु दीर्घ दिन हेब पोखरी रे मालिक भक्त रंजन पतनयाकंको पाखरे रही काम करि आसुथिले। मृतकंको परिवार लोक पहनी थाना रे अभियोग करिबा परे शव व्यवच्छेद पाई पठाइथिले। हेलो नवा बाइकटा कमा दे और छाड़ दे खोल देना गाना कलेक्शन कर दे तू आइलो तो फोन कर मोर आनो रे मु जानि न सतरे मु कमलाकांत बारिक किस्मत कृष्णपुर ग्राम पंचायत पूर्वतन सरपंच। जो आपण ग्राम जो पोखर ट्राक्टर केमी कौन घटना कौन है आज्ञा आमर ये किस्मत कृष्णपुर रे जो चिंगुड़ी पोखर जो माटी उठा हुए बा स्क्रापिंग हुए से बाबद एठी ट्राक्टर तार ड्राइवर माटी उठाउले ये जो पिलाटी आज मृत्युवरण करी सी लेबर काम करुला जो पाखरे साइट्र जो घास माटी चांचुला कोदाल से समय प्राय 3टा पर हम ट्राक्टरटी माटी उठे आसुवा समय ओलटी पड़ा पिलाटी से साइट्र घास कोदाल माटी बाहर कला घास बाहर करुला तार पर ओलटी पड़ी से मृत्युवरण कर सी पोखरी हूँ आमर भक्तरंजन पट्टनायक बासुदेवपुर घर आउ तांकरी पोखर से लेबर हिसाब से 2 दिन है रही काम करा घरटा आमर केउंझर झुंपुरा ब्लॉक रे तो बर्तमान सुधा गत काल घटना पुलिस बर्तमान पहुँचला घटनास्थल हाँ पुलिस काली आसला सन्ध्या रात आसते काली आसिक इनक्वारी कर आज आसिक बर्तमान पंचनामा कर तार पोस्टमार्टम करने।